सरदार सरदार से जुदा सरदार से जुदा ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद अहले सुन्नत जिंदाबाद नीचे से जगह ठीक नहीं है इसको आगे कर देने इसको इधर बस ठीक दूसरी पढ़िए الحمد لله الحمد لله الذي ذي العزة والعلا سبحان الله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء سبحان الله شهدها بدر التجا نور الهدى منبع الجود والعطاء سبحان الله ثم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله يعلمكم الكتاب والحكمة سبحان الله ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون سبحان الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سبحان الله ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سبحان الله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا الكرم والي وصحبه وبارك وسلم والصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبه يا سيدي وعلى اليك وصحبه يا سيدي يا حبيب الله تمام تعریفیں حمد و ثنا اللہ تعالی جل جلاله کے لیے درود و سلام نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم محمد مصطفیٰ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات والا صفات کے لیے حمد و ثنا کے بعد عزیز دوستو بزرگو بھائیو بالخصوص حضرات علماء کرام مشائخ عزام حضرت صاحبزادہ عثمان صاحب نے ارشاد فرمایا میں یہاں حاضر ہوا اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دولت اخلاص نصیب فرمائے ہماری اس محفل مبارکہ کو عقیدے کی پختگی اعمال کی درستگی اور ہمارے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بنائے عزیز دوستو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جو منصب بیان کیے قرآن مجید نے حضور کی جو شانیں جو ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ان میں ارشاد فرمایا کہ وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ سبحان اللہ فرمایا یہ میرے محبوب تمہیں علم بھی سکھائیں گے اور حکمت بھی سکھائیں گے سبحان اور وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ جو تم نہیں جانتے وہ سارا کچھ میرے رسول تمہیں سکھا دے سبحان اللہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کچھ چیزوں کو اپنے لیے پسند فرماتے ہیں پسند کرتے اپنے لیے کچھ اپنے اسماء مبارکہ حبیب پاک علیہ السلام نے اپنی زبان مبارک سے خود بیان کیے اور حضور نے فخر کے طور پر بیان کیا سبحان اللہ پسند کرتے کچھ چیزوں کو اپنے لیے بندہ بعض چیزیں اپنے لیے محبوب نہیں سمجھتا کہ مجھے اگر فلان نسبت کے ساتھ پکارا جائے تو مجھے اچھا لگتا ہے تو کچھ چیزیں حضور محبوب رکھتے تھے پسند کرتے تھے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی شریف میں تشریف لائے تو دو مجالس قائم تھیں ایک میں لوگ بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہے تھے اور ایک میں بیٹھ کر علم کی بات کر رہے تھے ایک صاحب
कुछ सिखा रहे थे, बाकी सीख रहे थे। एक जगह पे जिक्र की महफिल थी और साथ ही दूसरी जगह पे इल्म की बातें हो रही थी। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों के बीच खड़े थे और फरमाया दोनों माफ अली खैर वाली। सुभान अल्लाह, दोनों। आज कुछ लोग कह देते हैं कि निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी बिल्कुल ठीक बात है, और कुछ कहते हैं अब ये मौका कोई विद वजीफे पढ़ने का नहीं, ये तो बाहर निकलने का। तो मैं कहता हूँ विद वजीफे पढ़ कौन रहा है वैसे? तो तकरीरें लंबी है, नमाजें छोटी हैं, अब कौन विद वजीफे पढ़ रहा है? कोई नजर ही नहीं आ रहा मजाहिब पढ़ने वाला, ना कोई लेता है ना कोई पढ़ता है, इल्ला माशाल्लाह। कहाँ नजर आ रहे हैं लोग? अल्लाह अल्लाह करने का तो मिजाज ही नहीं सिरे से रहा। बड़ा मुश्किल हो रहा है लोगों के लिए पंजगाना नमाज को वक्त पे अदा कर। तो किसी बात की नफी नहीं करने जा रहा, एक उनवान है उस पर बात करना चाह रहा हूँ। हुजूर ने जिक्र की महफिल को भी खैर की महफिल कहा, लेकिन दोनों महफिलों को खैर वाली महफिल कहने के बाद खुद अल्लाह के महबूब उस महफिल में बैठ गए जहाँ इल्म की बात हो रही है। पता क्या फरमाया? एक लफ्ज हुजूर ने खुद बयान किया अपने लिए, फरमाया ये इस महफिल में इसलिए बैठूंगा कि इन्नी बुइस्तु मुअल्लिमन, अल्लाह ने मुझे भी एक सिखाने वाला बना के, मैं मुअल्लिम हूँ, मैं उस्ताज हूँ। इस लफ्ज को हुजूर ने अपने लिए महबूब जाना, यानी पढ़ाने को हुजूर ने पसंद किया। हमारे यहाँ कुछ लोग कहते हैं मौलवी बड़े लड़ रहे हैं आजकल जी सोशल मीडिया पे। तो मैंने कहा मौलवी आपने देखे ही नहीं, तो चार पांच लोग हैं जो आप देख रहे हैं। हमारे तो सैकड़ों जो शोक लदीस हैं जिनका दूर दूर तक वीडियो से और फोटो से ताल्लुक कोई नहीं, वो तो बैठकर वो वाला नाम इस्तेमाल कर रहे हैं जिसको नबी पाक ने पसंद फरमाया, बन के सबक दे रहे हैं, असबाक बढ़ा रहे हैं उनकी तादाद। और उनको भी किसी ऐसे एहसास का शिकार नहीं होना चाहिए कि हम शायद पीछे रह गए। वो पीछे नहीं रह गए, वो दरअसल पीछे हैं, पीछे रह नहीं गए, दरअसल पीछे हैं। उलमा के पीछे भी वही हैं, खुतबा के पीछे भी वही हैं, पीराने उजाम को पढ़ाने वाले भी, और ये पीछे ना हो तो कोई भी आगे चल ना सके। ये पीछे हैं तो सारा कुछ आगे है, इनकी वजह से सारा कुछ है। अजीज दोस्त आप याद रखेंगे बात को कि पढ़ना पढ़ाना सीखना सिखाना इसको हुजूर ने पसंद किया। अपने लिए उस्ताद के लफ्ज को नबी पाक ने महबूब जाना है। हुजूर सीख, हमारे यहाँ पहली बात तो ये है कि हम सीखने सिखाने के माहौल के नहीं, सिरे से सीखने सिखाने का मिजाज नहीं, सुनने सुनाने का मिजाज है। यानी फलाने बंदे ने नुक्ता क्या बयान किया है, ओए होए जलाल कितना था, आज रुलाया कितना, साया कितना। मिजाज है कोई शोक लबो लहजा हो, कोई अंदाज जुदा गाना हो, कोई लबो लहजे के अंदर कोई थोड़ा निराला पन, इस चीज के सीखने सिखाने का जो मिजाज है ना उससे हम दूर है। और अगर कभी कुछ सीख भी लेते तो उससे भी मकसूद अपने इल्म में इजाफा करना नहीं, उससे भी मकसूद बातें ज्यादा करना, उससे भी मकसूद बहस ज्यादा करना होता है। सीखें इसलिए सीखें कि सीखना इंसान को नफा देता है। आप कोई बात सीख लें, आप वक्ती तौर पर उस पर अमल ना भी करें, लेकिन जब आप सीख लेते हैं ना तो एक टाइम आता है कि जब वो काम आप करने लगते हैं तो वो चीज आपके सामने आ जाती है, आपके सामने आ जाती है वो चीज, आप महसूस करते हैं कि मैंने ये बात सीखी हुई। हुजूर सीखने सिखाने को पसंद करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इमाम सुयूती हदीस लाए, फरमाया एक लम्हे के लिए इल्म की महफिल में बैठ जाओ तेरे रसूल का वादा है अल्लाह हजार जनाजे में शामिल होने से ज्यादा अजर अता करे, हजार नफर पढ़ने से रब ज्यादा अजर देगा। लेकिन शर्त क्या है? मिजाज सीखने का, मिजाज कुछ हासिल करने का। तबीयत हो कि मैं सीखूंगा और उस पर अमल करने की सही करूंगा, कोशिश करूंगा, बहस का मिजाज ना हो। मैं अपने तलबा से अक्सर गुजारिश करता हूँ, मैं कहता हूँ तकरीरें करने के लिए किताबें ना पढ़ा करो, इल्म बड़ा गैरतमंद है। अगर इसे पता चल जाए ना कि मुझे बेच के ये पैसा कमाएंगे तो ये आता ही नहीं, तो बड़ा गशूर है। हमसे तो कोई बंदा मसला पूछता है ना कि हजरत हाफिजा कमजोर है तो हम उसे वजीफा बताते हैं, या कभी यू या अल्लाह पढ़ा कर, हम तो वजीफा बताते हैं कि सनुकरियों का फलातन साइल्ला माशाल्लाह ये पढ़ा कर। लेकिन इमाम शाफी से किसी ने पूछा हुजूर मेरा हाफिजा कमजोर है,
और कोई बात पढ़ता हूं तो याद नहीं रहती, सुनता हूं तो याद नहीं रहती, तो हम तो डरते हैं ना, तो वजीफे बताते हैं। तो इमाम शाफी से उसने कहा, तो आप फरमाने लगे अगर हाफिजा कमजोर है तो फिर गुनाह छोड़ दे। गुनाहगार जब जुल्मत इकट्ठी कर लेते हैं तो इल्म फिर नूर है, जहां जुल्मत जमा हो जाए वहां रोशनी नहीं आया, तो गुनाह छोड़ दे हाफिजा ठीक हो जाएगा। गुनाह खिलासत है, वो दिल पर दिमाग पर रूह पर जम जाती है। तो सीखें, मिजाज बनाए सीखने का, और एक एक दो दो करके चीजों को सीखें, अपने हाफिजे में बिठाएं। आप शुरू करें नमाज वुजू गुस्ल से शुरू करें, और ये इतने कीमती उलूम है कि जब आप सीखने सिखाने के माहौल में बैठेंगे तो आपको महसूस होगा कि हम वो वाली अदा अदा कर रहे हैं कि हुजूर मिंबर में बैठे हैं और सिखा रहे हैं, और गुलाम सामने बैठे हैं और सीख रहे हैं। ये आपका माहौल और मिजाज बन जाए, फिर आप इस आप कशी लगे नहीं, पैसे थोड़ी लेने आए हो, अल्लाह आपको खुश, आप तो बड़े प्यारे हैं, आपने इतने शौक से महफिल सजाई है, पैसे देने तो जितने पहला तय कर दे सब, ताकि हमें पता होता क्या लेना है क्या देना है। अल्लाह ने हमें इससे बेनियाज रखा हुआ है। ना बड़े मुझे फोन किए, मैं छोटा आदमी हूँ, मुझे कुछ लोग ज्यादा फोन करें तो वैसे शर्मिंदा हो जाए। पैसों वाले खाते से बाहर आ गए, हमारा लालच अल्लाह बड़ा पूरा कर रहा है। आपने इतना प्यार किया, इतने फूल फेंके, इतने सारे उलमा यहाँ जमा है, ये सारे गवाही देंगे कयामत में हुजूर की बारगाह में, ये आया था उसने आपके दीन की बातें की थी। मुझे बताएं वो लालच ज्यादा अच्छा है कि यहाँ चंद हजार का लालच करके चले, सानू तख्त हजारे की लोड़ की, नाले की लगे शहर भगोल दे नाल, वो सजना सी अपनी बाल के सेख ने अपने करीम का, मेरा दीन पारा है नाम है। आप मेरी बात पे तवज्जो करेंगे, गौर करें, सीखने का मिजाज जब आप सीखते हैं, आप शौक बनाते हैं, आपकी तबीयत लग जाती है कि मैंने कुछ सीखना है, कुछ हासिल करना है, फिर आपको मिलता है। एक एक दो दो करके चीजों को सीखें, जौक बनाएं। इल्म की बात इतनी शानदार बात है, इतना हसीन मामला है। इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाह ने हदीस लिखी है, हुजूर की बारगाह में एक सहाबी बैठे हैं तो करीम ने फरमाया तेरा तो वक्त आ गया, थोड़ी देर में हजरत इज़राइल तेरी रूह कब्ज करेगी। फौरन सहाबी ने उसकी, हुजूर अब मैं क्या करूं, इस वक्त मेरे लिए क्या हुक्म है, कोई ऐसा अमल जिससे दीन दुनिया में अल्लाह फजल कर दे आखरत बन जाए। तो फरमाया जा वहां से कुरान के सफात उठा के ला, मैं सिखाता हूँ, तो सीखना शुरू कर, कुरान सीखता सिखाता दुनिया से जा, अल्लाह करीम कयामत के दिन तेरे साथ दरगुजर वाला मामला। अपने माहौल में मिजाज में इल्म का शौक लाए, और मैं कह चुका हूँ बहस के लिए नहीं, बड़ी बहस करते हैं, बड़ी बहस, बहस करने के लिए थोड़ा सीखना है, हमने तो इसलिए सीखना है कि मेरा भला हो जाए, मेरे मामला अच्छे। आप यकीन करें कुछ लोग तलाक का मसला पूछने आते हैं तो मैं रो पड़ता हूँ छोटे बच्चों को देख, यानी छोटी बेटी है 4-5 साल की और मुफ्ती ने कह दिया है कि तलाक हो गई है, तो आप ये इकट्ठे नहीं रह सकते, तो बेटी रोती है कहती है पीर साहब मुझे मामा और बाबा दोनों चाहिए, मैं लैदा नहीं रह सकती, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरा दीन कहता है कि तीन तलाकें दे दी तो तीन तलाकें हो गई, फतवा देना है, बात बतानी है, मसला अर्ज करना है। लेकिन तकलीफ इस बात की है कि लोगों का इल्म से रिश्ता होता तो शादी से 15 दिन पहले शेरवानी के लिए गए थे, और शादी से 1.5 माह पहले फर्नीचर के लिए गए थे, और कितने कितने दिन शहरों में जाके जाया किए थे, अल्लाह करे कोई 1 घंटा निकाल के किसी आलिम के पास बैठते, इसे निकाह तलाक के मसले पूछते कि साहब क्या करना है, किधर जाना है, तो हमने वो नहीं पूछा। अगर हमें पता, हजरत उमर कोड़े लगवाते थे जो तीन तलाके को बंदा कटी दे देता था, फरमाते थे काबिले ताजीर जुर्म है, लेकिन तलाक बहरहाल नाफिज हो जाएगी, तीन तलाके दे दी तो तीन है। कुछ लोग कहते हैं, सादे बंदे कहते हैं, देखो जी मैंने तीन तलाके दे दी है पर
एक ही दफा कैसे हो गई, तो मैंने कहा इस तरह कबूल कबूल एक ही दफा हो गया था, हो गया था कि नहीं हो गया, ये 3 महीने लगे थे। वो 3 दफा इकट्ठा हो जाता है तो तलाक भी 3 दफा इकट्ठी। कुछ और बड़े भोले हैं, वो कहते मेरी बीवी सामने नहीं थी, तो मैंने कहा वो तो निकाह के टाइम भी कोई नहीं थी सामने, उसने वसूल नहीं की, तो ये निकाह का रजिस्ट्री का पत्थर उसने वसूल किया था। ऐसी भोली बातें करते हैं अब। तो अजीज अगर इल्म हो पता घर नहीं टूटते। अगर आपको अल्लामा इकबाल कहते हैं कि जब मैं लंदन में वकालत करता था तो एक नौजवान ने पहले मुझे वकील बना करके उसने निकाह किया, फिर कुछ अरसे के बाद बीवी से इख्तलाफ हो गया तो उसने तलाक देना चाही। मैंने भी उसे कहा कि इतनी तुमने कोशिश के साथ निकाह किया है, उसके माँ बाप ने भी समझाया, सब ने कहा, लेकिन वो कहने लगा नहीं बस मेरे दिल में उसके लिए अब मोहब्बत नहीं रही, छोड़ना चाहता हूँ। ये नौजवान मेरी बात पर गौर करे, मैंने अब छोड़ के रहना। तो इकबाल कहते हैं मैं चूंकि लॉयर था, वकील था, मैंने उसका केस दायर कर दिया। कुछ वक्त के बाद ऐसा वक्त आ गया कि अब शायद एक आध पेशी के बाद तलाक हो जाए। तो एक दिन वो सरे शाम आ गया, कहने लगे इकबाल केस वापस ले लो, मुझे तलाक नहीं दे रही। मैंने उसे कहा कि अब क्या हुआ, गैर मुस्लिम है? कहता मेरे पास ना मुसलमानों के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की एक हदीस पहुंच गई है। हदीस तर्जुमे माल में मुस्नद इमाम अहमद में दीगर कुतुबे हदीस में मौजूद है। वो कहते एक हदीस ने ना मेरी सोच बदल दी है। अगर आपकी सोच बदल जाए ना कभी सोच, यानी मेरे पास एक बच्चा था तो कहने लगा लोग चैन नहीं लेने देते, आप फोन बंद क्यों नहीं करते? कुछ लोग ऐसे हैं वो सिर्फ अपना वक्त देख के फोन करते हैं, जिसको भी करते आप उसको बंद कर दे अगर आपको कोई काम करना है। तो मैं उसे कहता हूँ यार मेरा दिल करता है, मैं फारी बैठा हूँ या कुछ कर रहा हूँ, तो कोई फोन आए कोई बंदा मसला पूछ ले तो मैं इसे इबादत समझ के बताता हूँ। तो मुझे लगता है कि काफी सारी नेकियां मैंने पीछे जमा कर ली बैठे बैठे एक मसला बता रहा हूँ, तो मैं उस सभी मामला के लिए इसको आन रखता हूँ कि शायद कोई ऐसा मौका मिल जाए किसी को बात बतानी पड़ जाए। हाँ किसी महफिल मजलिस में होता हूँ तो बंद कर लेता हूँ। मेरे भाई अगर आपका सिर बन जाए ना कि ये इबादत है, फिर आपका रंग और होता है। यानी अगर जेन बन जाए कि ये रास्ता बताना इबादत है, तो फिर आपका दिल करेगा कि कोई मुझे मिले मैं उसे रास्ता बताऊं, वरना आप जान भी छुड़ाते हैं बड़े सारे कामों से। तो इकबाल कहने लगे कि वो आया कहने लगा कि अब नहीं तलाक देनी, मुझे मुसलमानों के नबी करीम अलैहिस्सलाम की एक हदीस पहुंच गई है, मैं नहीं अपनी बीवी को छोड़ूंगा। तो इकबाल कहते हैं मेरी दिलचस्पी बढ़ गई, शौक बढ़ गया, मैंने उसको बिठा लिया, मैंने कहा मुझे भी सुना। कहने लगा करीम महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हुजूर ने फरमाया, ये हदीस याद रखनी आप, याद रखनी आप, हुजूर ने फरमाया अपनी बीवी से बुग्ज ना रखो, उससे अदावत ना पैदा करो। मियां बीवी ना कई दफा मुकाबले पे आ जाते, हर वक्त एक दूसरे को गलत साबित करने के चक्कर में पड़े रहते, इससे घर टूटता है, हालात खराब होते। हुजूर ने फरमाया अपनी बीवी से बुग्ज ना रखो, अगर उसकी कुछ आदतें तुम्हें नापसंद हैं तो उन पर गौर कर लो जो तुम्हें पसंद है, जो उसकी आदत अच्छी है उस पर गौर कर लो, लेकिन बुग्ज पैदा ना करो। वो कहता है मैंने कल ये हदीस मुझ तक पहुंची, मैंने पढ़ी तो मेरा तो बिल्कुल ना जाविया निगाह ही बदल गया, सोच ही तब्दील हो गई, गोया मैं इधर जा रहा था, हुजूर के फरमान ने मुझे इस रस्ते पे डाल दिया है। का माना क्या है? कहने लगे इकबाल उसमें बड़ी कमजोरियां हैं, जुबान की तेज है, बड़ा कुछ करती है, पर मेरी बीवी यूरोप के मैले मुआशरे में रह के भी पर्दे की पाबंद है, सुभान अल्लाह, मेरे अलावा किसी और के साथ उसका कोई रब्त नहीं, कोई ताल्लुक नहीं। तो मैंने सोचा है कि ये जो हुजूर का फरमान है ये मेरे लिए, रोटी तो बंदा होटल से भी खा लेता है, कपड़े तो धोबी से भी धुलवा लेता है, लेकिन ये काम यूरोप में रह के इतना पाक, लिहाजा केस वापस ले ले। तो इकबाल कहते हैं मैं अड़ गया, मैंने कहा नहीं वापस ले लेना, अल्लाह तेरी निगाह नाज से दोनों ही मुराद, अकले दिया बे जुस्तजू इश्के हुजूर हो इस तरह, अब नहीं वापस लूंगा मैं। वो कहते क्यों आप क्यों नहीं ले गए? तो कहने लगे पहले उस महबूब का कलमा पढ़ जिन्होंने तेरा घर बचाया। सुभान अल्लाह। कहते वो नौजवान मुझे कहने लगा मैं तो ढूंढ रहा था और ये बड़े सारे नौजवान ढूंढ रहे हैं, बड़े सारे, मैं तो ढूंढ रहा था कि कोई मेरा बाजू थामे और मेरा गुंबद खजरा से रास्ता करे, तो ढूंढ रहा था कोई मुझे मिले और मेरा रब्त करा दे। तो ठीक है
आप मुझे मिल गए तो मेरी खुश किस्मती पढ़ाइए कलमा, मैं अभी मदीने वाले का गुलाम बन जाऊं। जब आपको आप यकीन करें, सिर्फ शेरों पे वजन नहीं होता, हदीसों पे भी होता है। अल्लाह करे कभी आपको चस्का लग जाए, चस्का कभी हुजूर के फरमान पे झूमने का चस्का लग जाए। ओए होए, एक हदीस पढ़ ले सारा दिन तबीयत अशाश में मजा ही रहता है, मजा ही, यानी लुत्फ ही रहता है और कमाल हो जाता है। मैं ना परेशान रहता था कई दफा, इमाम गजाली का एक कॉल भी मैंने पढ़ लिया। इस बंदे से प्यार करने वाले ज्यादा लोग हो जाते हैं, उसके जिम्मे हुकूक भी ज्यादा हो जाते हैं। बंदा एक होता है, कहाँ कहाँ जाएगा। तो मैं थोड़ा सा ना पीछे पीछे हटने लग गया था। वो शोहरत से बचने वाला पीछे पीछे रहता है, जी चाहता है सारी गजलें उस जालिम के नाम करें। मेरी तबीयत थी कि थोड़ा हट जाओ, इतने को बंदा पूरा करेगा। फिर एक हदीस मेरी नजर से गुजरी जिसको दाता गंज बख्श जी अजमेरी ने लिखा है। दाता साहब ने रवायत लिखी है, फरमाया करीब लेके जिसके दोस्त ज्यादा होंगे ना, वो कयामत के दिन गवाही देंगे उसके ईमान की। मैंने कहा खैर सर, अब ना कोई नवीन मिल गई है, गुंजाइश हो जाएगी। बड़े लोग बताएंगे नहीं आया था, बात करता था, कहता आप इस जौक में आए, इल्म के जौक में आए। नबी पाक ने, मैं जाती तौर पे तकलीफ में रहता हूँ जब मैं दीवारों पे कभी किसी का कॉल लिखा देखता हूँ, कभी किसी का कॉल लिखा देखता हूँ, मैं कहता हूँ यार आपने क्यों दुनियादारों के कॉल लिखे। हर हर मौजू पर आपको मेरे रसूल करीम की अहादीस मिली। मैं ज्यादा तफसील से बात कर नहीं सकता, थोड़ी सी बातें मैंने सिर्फ करनी है। हुजूर की ना, नबी पाक का बोलना भी किताबों में महफूज है और हुजूर का चुप रहना भी महफूज है। नहीं समझ आई आपको। उलमा से आप पूछेंगे, एक हदीस, हदीस तकरीरी होती है, हदीसे एक है कौली एक है फेली। जो हदीस के तालिबे इल्म है मेरी तरह के बात को समझेंगे, जो हुजूर ने कहा वो कौली हदीस है, जो किया वो फेली हदीस, एक तकरीरी हदीस है। तकरीरी यानी हुजूर के सामने कोई काम किया गया और हुजूर चुप कर गए, अब वो भी जायज हो गया। अगर वो गलत होता तो हुजूर मना कर देगा। ये शलवार और पजामा हुजूर से पहनना साबित नहीं, लेकिन सियाबा ने पहनना है हुजूर के सामने, हुजूर चुप रहे, इजहार खुशी फरमाया, ये भी हदीस बन गई कि ये जायज है, वरना सरकार तो तामत बांधते थे। अब मेरी बात को समझो, हुजूर जहाँ चुप रहे वो भी हदीस है, हदीस तकरीरी। अब मैं कह सकता हूँ ना कि मेरे नबी का बोलना भी महफूज है, चुप रहना भी महफूज है। हुजूर का तो खामोश रहना भी किताबों में लिखा है कि यहाँ यहाँ बोले नहीं, ये भी मौजूद। और एक हदीस में पढ़ रहा था, फिर मैंने कई किताबों में देखी अपने शौक से, हुजूर ने फरमाया मैं और यतीम को पालने वाला इस तरह होंगे जिस तरह मेरी ये दो उंगलियां जुड़ी हैं, जिस तरह ये मेरी दो उंगलियां। किसी मुहद्दिस ने ये नहीं लिखा, किसी ने नहीं, इमाम बुखारी से लेकर इमाम अहमद बिन हंबल तक किसी ने नहीं लिखा कि नबी पाक ने दो उंगलियां जोड़ के कह दिया हो कि जो यतीम को पालेगा मैं और वो मेरी जिस तरह दो उंगलियां जुड़ी हैं यूं जन्नत में जाए, ये नहीं लिखा। तवज्जो है मेरी बात पर। बल्कि जिसने भी हदीस बयान की ना, उसने साथ इशारा भी नबी पाक का बयान किया, हुजूर ने उंगलियां उठा के इशारा करके बताया। अब मैं कह सकता हूँ ना कि हुजूर की बातें भी किताबों में महफूज है और मेरे नबी के इशारे भी किताबों में महफूज है। जो इशारा कर दिया वो भी आज तक महफूज है। तो हम क्यों नहीं सीखते, इल्म का शौक क्यों नहीं पैदा करते। और ये भी बहाना छोड़ दें कि मेरी उम्र बड़ी हो गई। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने किस उम्र में कलमा पढ़ा था, 38 साल की उम्र। हज़रत अबू उबैदा बिन जर्राह जैसे लोगों की उम्र इनसे भी ज्यादा थी। इल्म सीखें, इसका जौक बनाए। और एक हदीस आपने अच्छी तरह याद रखनी है, अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये तिर्मिज़ी में मौजूद है, और मैं जिसने इल्म इसलिए सीखा कि उलमा से बहस करेगा या जाहिलों पर रोब जमाएगा। यानी कुछ लोग यहाँ से मसला सुन के जाते हैं तो अपने इमाम साहब को तंग करते हैं, जा वो तो ये कह रहे थे, इसलिए नहीं सीखना। फरमाया जिसने इल्म इसलिए सीखा कि उलमा से बहस करेगा या जाहिलों पे रोब जमाएगा, हुजूर फरमाते उसे तो अल्लाह जन्नत की खुशबू भी अता नहीं करेगा। इल्म सीखे पर अमल करने के लिए, अपने अपने इल्म में नफे के लिए, बहस करने के लिए। इमाम अबू मालिक रहमतुल्लाह का एक शागिर्द ना कभी 15 दिन के बाद आता, कभी महीने के बाद, कभी 6 महीने के बाद,
और बड़ा निराला और अनोखा था। बड़े बड़े किस्मों के शागिर्द मिलते, अकीदतमंद ही बड़े बड़े अनोखे मिलते। अल्लाह ताला सबको बेहतर सिला अता करे। वो बड़ा अनोखा था, तो वो आता 15 दिन के बाद, महीने के बाद, 2 महीने के बाद, तो आके कहता हुजूर मुझे 3 हदीसें पढ़ा दे। इमाम साहब पढ़ा देते, वो चला जाता, फिर गायब हो जाता। अब शागिर्द कई नहीं बर्दाश्त करते कि मैं रोज क्लास आऊं और ये 15 दिन के बाद आए, तो उन्होंने इत्तेजाज कर दिया। वो एक दिन आया तो रास्ता रोक के खड़े हो गए, कहने लगे साहब पहले तो आप ये बताएं कि आप आते मर्जी से, कभी 15 दिन गायब तो कभी 2 महीने गायब और कभी 6 माह गायब, और आते हो तो फिर उस्ताद को बंद करते हो कि 3 हदीसें पढ़ाएं, उनकी मर्जी 2 पढ़ाएं या 6 पढ़ाएं। तो ये आप बड़े, उस सब ने जब घेरा डाला तो वो कहने लगा मेरे दोस्तों तुमने जल्दी की, मुझसे पूछ तो लेते, तो कुछ तो मजबूरियां रही होंगी, यूं ही कोई बेवफा नहीं होता, पूछ तो लेते साहब, तुमने जल्दी से मेरे बारे में राय कायम कर ली, पूछ तो लेते, तो क्या बताओ। तो वो कहने लगा सुनो, उस्ताद साहब के पास आता हूं तो 3 हदीसें पढ़ता हूं, फिर जब तक मेरा उन 3 पर अमल नहीं हो जाता मैं वापस नहीं आता। अमल 15 दिन में हो जाए या 2 महीने में हो जाए या 6 महीने में हो जाए, क्योंकि वो मेरे रसूल करीम की बातें, वो सिर्फ कोई ऐसी बात तो नहीं कि तोते को बात रटा दी जाए तो वो भी बोलने लगे, वो तो अमल करने के लिए चीजें, तो सीख करके जाता हूँ तो अमल करता हूँ, और जब मेरा अमल हो जाता है तो फिर मैं हुजूर उस्ताद जी की बारगाह में दोबारा आता, फिर मैं 3 बातें और ले जाता हूँ अपनी जिंदगी के लिए, मैं अमल का रास्ता अख्तियार करें। एक पहलू जो बड़ा काबिल गौर है, उस पर आपकी तवज्जो दिला के बाद समेटूंगा। इल्म की बात जब भी सीखें और जब भी सिखाएं तो उसके जहां भी आपको कुरान मजीद में इल्म मिलेगा ना, साथ हिकमत के लफ्ज भी मिलेंगे। दानाई और हिकमत, ये खूबसूरती है। हमारा अंदाज कई दफा इतना जारहाना होता है कि उससे नफरत अंगेजी तो पैदा हो सकती है, लेकिन इल्म आगे नहीं बढ़ता। मैंने मेरे मदरसे के एक उस्ताद हैं, कभी कभी वो मुझे उस्ताद कह देते हैं, तो वो एक बच्चे को ना इस तरह शर्म दिला रहे थे, तो मैंने उनकी बारगाह में अपील की, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं उन्हें अच्छा इंसान समझता हूँ, कोने पे ले जाके अपील की, मैंने कहा आप इसे डांटेंगे रुसवा नहीं करेंगे, बच्चे में कमजोरी आ जाती है, उसकी तरबियत की जाती है, उसे रुसवा इस तरह का रवैया अख्तियार नहीं करेंगे कि वो भाग ही जाए। हिकमत हुसन है। एक बात आपसे अर्ज करता हूँ, मेरे बुजुर्ग फरमाया करते थे कि लोग अपने हक में कायल करें तो बड़े तरीकों से करते हैं। 50,000 रुपए की जरूरत पड़ गई तो किसी को फोन किया, भाई जान किधर हो, उसने कहा हुक्म करे, कहता नहीं टेलीफोन वाली बात नहीं, मिलेगा कहाँ, शाम को मिलूंगा, तो पहुंच गए उसे, फिर जाते ही नहीं कहा 50,000 देना, ये नहीं कहा, पहले मिन्नत की कि बड़ा मजबूर हूँ और सबसे पूछ बैठा हूँ, तेरे सिवा मेरी दाद रसी करेगा भी कोई, और इस दर्द से रोए के गोया रो ही पड़े, और फिर पूरी मिन्नत की, उसे वादा किया कि वक्त पे दे भी दूंगा, अपने हक में कायल करना था ना, 100 तरीके आते थे, और जब रब रसूल के हक में कायल करना था फिर अंदाज जा रहा ना, फिर लबो ले जाओ इस तरह का, पढ़ना तो पढ़ो, नहीं पढ़ना तो मौज करो, ये क्या अंदाज है। आपको अपने हक में अगर इतना कायल करना आता है तो क्या हो गया, रब रसूल के हक में नहीं कायल करना आता। सुनो सहाबा फरमाते हैं हज़रत साद बिन माज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का नमाज जनाजा था, हुज़ूर ने जनाजा मुबारका की इमामत फरमाई, और जब सरकार इमामत फरमा चुके तो कब्र के तैयार होने में कुछ देर थी, हुज़ूर जमीन पे तशरीफ फरमा हो गए, एक छोटी सी लकड़ी दस्ते मुबारक में पकड़ ली और जरा जरा जमीन कुरेदने लगी, गौर करना बात पर, फरमाते हैं हुज़ूर जमीन कुरेद रहे, हम लोग ना सारे हल्का बनाए गिर्द बैठे, सहाबा को मौका चाहिए होता था कि करीम कोई बात करें तो जल्दी से ना हम उसको हासिल करें, तो मुंतजिर है, अब खामोशी छा गई तो सन्नाटा सा हो गया, और दिल है कि उनमें मद्दो जजर जारी है कि करीम कुछ फरमाएं, कुछ बोलें, लेकिन फरमाते देर हो गई, हुजूर कोई बात ही नहीं करते, कब्र तैयार हो रही है और उनकी मैयत मुबारक पड़ी है, सब लोग हुजूर के गिर्द हाला बनाए, कोई बात करे कोई बात करे, लेकिन हुजूर खामोश हैं, सबके दिलों से निकल रहा है कि हुजूर कुछ बोले,
कहते हैं देर के बाद हुजूर ने चेहरा नूर उठाया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुजूर ने अपना चेहरा मुबारक हमारी तरफ किया तो दाढ़ी मुबारक आंसू से भीगी। अल्लाह अकबर। अब अंदाजा इख्तियार फरमाएं आप के अभी लफ्ज नहीं अदा हुए। वो दाढ़ी मुकद्दस आंसू से भीग गई और तीन दफा हुजूर ने फरमाया कब्र के लिए तैयारी करो। सुभान अल्लाह। ये आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है। कब्र के लिए तैयारी करो। ये आखिरत की मनाजिल में से पहली मंजिल है। कब्र के लिए तैयारी करो। ये आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है। सहाबा कहते हैं कि वो हुजूर के आंसुओं का दर्द इतना था कि शायद को बचा हो जो रोया ना हो। सारे रो पड़े। जब आप इस दर्द से लपेट के तबलीग पहुंचाते हैं ना जो हमें नबी पाक ने अता फरमाया तो फिर इकबाल कहते हैं बात जो दिल से निकलती है असर करती है। बात जो दिल से लेकिन अगर मकसूद मेरा सिर्फ हो गया है मेरी तरह के लोगों का कि मजमा उठाना कैसे है तो बिठाना कैसे है तो जोश एक नकीबे महफिल मुझे कहने लगे जिस तरह का मैंने मजमा उठा के दिया इसी तरह का उठा लेना चाहिए। वो मैंने कहा मैं बुजदिल आदमी हूँ मुझसे तो दो बंदे नहीं उठाए गए और सारा मजमा उठा के क्या तरीका कर रहा है। एक रवैये ये दीन फैलाने का तरीका है। और फिर बड़ा जनाब मैं एक जुमला कहने लगा जी मेरा जुमला आप अपना जुमला रह लेंगे ये हमारे जुमलों ने तो खराबी की है आप अपना जुमला रहने दें आप अल्लाह रसूल की कोई बात करें आप अपनी तहकीक ना पेश करें। तहकीक कर गए हमारे बुजुर्ग हर चीज किताबों में लिख गए हर हर सहाबी के बारे में लिख गए जनाब सिद्दीक अकबर से लेकर हजरत अमीर मुआविया तक हर एक की बात तय हो गई। आप अपना जुमला बयान ना करें मदीने वाले की बात करें हर चीज तय है। हमें मजीद किसी शख्स की नई तहकीक की जरूरत नहीं है। हमारे पास हर चीज हमारे बुजुर्ग तय करके दे गए में जरूरत ही नहीं। हम कोई मोहताज है कि थोड़ी सी बात तुझसे लेंगे तो थोड़ी किसी और से लेंगे। ये तो सिक्का बंद किस्म का मसला क्या जो अल्लाह ने हमें अता फरमाया गुंजाइश ही कोई नहीं कि इधर उधर कोई शख्स निकल सके। तो अजीज भाई आप इल्म का और हिकमत के साथ काजी एजाज मालिकी रहमतुल्लाह रवायत लाए बस बात समेटने लगाऊंगा। हजरत अंस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं। सुभान अल्लाह। फरमाते हैं कि बद्दू देहाती हुजूर की बारगाह में आया। सुभान अल्लाह। उसने आके कहा कुछ दीजिए। हुजूर ने कुछ दिया। कुछ लोग ना मकदार देखते हैं मियार नहीं देखते। कुछ लोग ना मकदार मुझे भी कुछ कुछ दोस्त कहते हैं कि कभी घंटा तकरीब तो सुनाए तो मैं कहता मैंने कभी जुम्मे में पूरा घंटा नहीं किया पूरा घंटा जुम्मे में नहीं की और तकरीरें को पेड़ भरने को तो होती नहीं। ये तो बात है कि किसी एक तरफ तवज्जो लोगों की कराई जाए एक उनवान आज उस पर तवज्जो कराई जाए तो उस पर तवज्जो हो गई तो मसला हल हो गया। तो कुछ लोग जो है वो मियार को देखते हैं मकदार देखते हैं कि कितने किलो है कितना। अब नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह से किसी को कतरा मिले में कतरा तो आला हज़रत फरमाते उसका मियार ये है कि वो कई समुद्रों से ज्यादा है। मेरे करीम से अगर कतरा किसी ने मांगा तो दरिया बहा दिए दुर बे बहा दिए दुर बे बहा दिए। तब उसको दिया तो वो तो देख रहा था देहाती आदमी था सादा आदमी था वो देख रहा था कि शायद थोड़े मिले और वैसे भी अभी उसे अदाब नहीं आते थे। किसी को अदब सिखा के बाद अगर वो अदब ना करे तो फिर बेअदब कहना चाहिए। हम अदब सिखाते किसी को नहीं और बेअदब सबको कह देते हाँ हाँ पहले आप अदब सिखा लेना फिर फतवा दे जाने कब मार दे कोई मुझे काफिर करके शहर का शहर मुसलमान बना बैठा है तो पहले सिखाएं तो सही। हमारे नौजवानों को तो करीब हमने बिठाया ही नहीं उन्हें सिखाया नहीं अदब अदाब क्या होते पहले सिखाएं उलमा का मशाइख का सादात का ये अदब सिखाएं उसके बाद शिकवा करें कि अदब नहीं करें। उसे अभी पता ही नहीं था जब हुजूर ने कुछ दिया तो माशाल्लाह सुम्मा माशाल्लाह नकली कुफर कुफर ना बादशाह कहने लगा मैं तो बड़ी तारीफ सुन के आया था आपने तो कुछ भी नहीं दिया। हजरत उमर ने तलवार निकाल ली फरमाया इसकी गर्दन उड़ाऊंगा। हुजूर ने फरमाया उमर जरा ठहर गया जल्दी ना कर हुजूर घर ले गए जितना दिया था ना उससे डबल दिया। सुभान अल्लाह। फिर जो दिया उस उसकी आंखों की तरह देखा तो अभी तलब और थी फिर हुजूर ने वो भी डबल कर दिया। फिर देखा तो तलब और थी और डबल किया तो कहने लगा हुजूर बस करें आप तो उठाया भी नहीं जाएगा। और कहने लगा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तूफान में भी हवा इतनी तेज नहीं चलती जितनी आपकी सखावत तेज चलती।
करीम फरमाने लगे ये बात बाहर जाके भी कर दोगे? कहने लगा कर दूंगा, अब मेरी बात सुनना जो हुजूर ने बयान की। और काजी साहब ने लिखी, हुजूर फरमाने लगे जब तुमने कहा ना कि नहीं देते तो उनके दिलों को तकलीफ हुई, और जब तुम कहोगे ना बड़ा देते हैं तो मेरे गुलामों के कलेजे ठंडे हो गए। कहो जाके कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा। क्या बात है। तो बद्दू बाहर आया और सहाबा किराम अली मुरिदवान के सामने वो कहने लगा मैंने तो तूफान में भी हवा इतनी तेज चलती नहीं देखी जितनी हुजूर की सखावत तेज चलती। अब हुजूर ने फरमाया उमर अगर तुम इसे पहले मार देते तो ये दोजख में जाता, और अब जिस अकीदे पे है रब इसे जन्नत अता करेगा। हुजूर ने एक मिसाल बयान की, तिलकल अमसाल नज़रिबुहा लिन्नास, मिसालें समझाने के लिए होती, मिसाल दी करीम ने और बताया कि इल्म सिखाना कैसे, दानाई किस तरह की होनी चाहिए, मिसाल दी। हुजूर फरमाने लगे उमर मेरी और तुम्हारी मिसाल, गोया मेरी और मेरी उम्मत की मिसाल उस आदमी की तरह जिसकी ऊँटनी भाग गई थी, नाक से नकेल निकल गई थी, बहुत सारे लोग इकट्ठे हुए उसको पकड़ने के लिए, किसी ने डंडा उठाया, किसी ने नेजा उठाया, वो जख्मी हो गई पर किसी के काबू नहीं आती थी, फिर अचानक उसका अपना मालिक आ गया, उसने जमीन से थोड़ा सा चारा उठाया, ऊँटनी को दिखाया तो वो दौड़ी आई, उसने पुश्त पे हाथ फेरा, बगैर किसी की मदद के उसकी नाक में नकेल डाली, और फिर वो घोड़े ऊँटनी पे बैठा और जाती दफा लोगों से कहने लगा तुमने मेरे जानवर को बड़ी तकलीफ दी है, ये ऊँटनी मेरी है तो इसे संभालने का तरीका भी मुझे ही आता है। गोया हुजूर फरमा रहे हैं उमर ये उम्मत मेरी है, इसे किस तरह संभालना है ये तरीका भी रब करीम ने मुझे ही अता फरमाया। हिकमत के साथ आप, मुझे एक बात याद आ गई मैं खत्म करने लगा था, आला हज़रत बरेलवी का फतवा है कि जुमे की जो दूसरी अजान है ना वो बाहर देनी चाहिए, इमाम के खतीब के सामने नहीं देनी चाहिए, कुछ मस्जिदों में खतीब के वो भी जाती है। मैंने कहा जाकर रिटर्न डाल देना अपने इलाके में, ये भी बड़ा मसला होता है, कई दफ़ा कह चुका हूँ, लेकिन उसका असल तरीका ये है कि जुमे की जो अजान सानी है वो बाहर बाहर दी जाए मस्जिद के दरवाजे पर। आला हज़रत जबलपुर तशरीफ ले गए तो वहाँ किसी ने मसला पूछा तो आपने बयान कर दिया, तो कुछ लोगों को, कुछ लोग इंतज़ार में बैठे होते हैं कि हमारे हाथ कोई बात आए तो हम फटाफट पर्चा कटाएं, कोई रट्टा डाले, तो आला हज़रत ने मसला बयान किया तो वहाँ कुछ लोगों ने पर्चा कटवा दिया, देखो जी सारी उम्र के हम दे रहे हैं खतीब के बिल्कुल सामने और इन्होंने आगे कह दिया कि बाहर होनी चाहिए, हम तो लड़ाई करा दी। एक अदरी होता है, हम तो अदरी कहते हैं पंजाबी में, शायद कुछ लोग और नाम भी रखते हों, वो आवाज़ देता है, जज साहब ने रखा होता है उनका मुलाजम होता है, वो बाहर जाके अब फलां बिन फलां हाजिर हो होता है ना जी, जज साहब बंदा बताते हैं तो वो जाके बाहर ना ये आवाज़ देता है, वो आला हज़रत बरेलवी का मुरीद था। आला हज़रत सारी जिंदगी अंग्रेज की अदालत नहीं गए, वो कहते थे अदालत वो होती है जहाँ अदल होता है, बस वो कचहरी कहते थे और जाते ही नहीं, तो इस दफा भी नहीं गए, वो मुरीद था आपका आवाज़ देने वाला। तो फाजले बरेलवी ने उसको सारी बात समझा दी, अब जवाला हज़रत ये हिकमत होती है, दीन आपको सिखाना है तो हिकमत के साथ सिखाना, अकलन नकलन किसी की समझ में आ जाता, लेकिन आप कहें कि तेरी समझ में नहीं भी आता तो मौज का ये तो कोई तरीका नहीं है, आप समझाएं कोशिश करें मकतूल पर, बाकी अल्लाह ताला मदद करने वाला है। तो वो मुरीद था फाजले बरेलवी का, सारी बात उसे समझा दी, अब जज साहब ने वो केस पढ़ा के मौलाना कहते हैं अजान खतीब के सामने पढ़े, दूसरे कहते हैं बाहर दरवाजे पर पढ़े, कहने लगा बुलाओ भाई मौलाना रजा अली खान, मौलाना अहमद रजा खान वल्द नकी अली खान अलैहिम रहमतुल्लाह बुलाओ। तो उसको आला हज़रत ने सारी बार समझाई थी करना क्या, मैं बात खत्म करने लगा हूँ, तवज्जो है ना आप हज़रात, उसको कहा बुलाओ, तो उसने पता क्या किया, जज के बिल्कुल सामने खड़ा हुआ और कानों में उंगलियां लेके जज की तरफ मुंह करके कहने लगा मौलाना अहमद रजा खान वल्द नकी अली खान हाजिर हो। जज कहने लगा मैं तो आया बैठा हूँ बाहर जाके कह बेवकूफ, कहने लगे यही तो मेरे हज़रत फरमाते हैं तो आया था कलमा पढ़ाने के लिए, बाहर कहता कि किसी और को भी समझ आ जाएगा टाइम हो गया, जज कहने लगा मौलाना को आने की जरूरत नहीं, वो जो भी कहते हैं ठीक ही कहते हैं। आपके अंदर हिकमत हो दानाई हो आपकी कोई बात समझे, आप अपने करीब से या दूर से जितने भी मशायख
जिन्होंने दीन का काम किया उन लोगों ने किया जिनकी बातें कौन समझने लग गई। वो कल्लिमुन्नाशाला कदरे खुल इन पर अमल करते थे, लोगों की समझ में बात आने लगी कि लोगों ने उनकी बात को समझा, उनका नजरिया मुआशरे के अंदर पैगाम आम हुआ। तो इल्म की बात सीखे, अपना शौक बनाए, ये भी हुजूर की शानों में से एक शान कि हमने इल्म की तरफ तवज्जो करनी है। अल्लाह करीम हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावा या अन अल्हम्दुलिल्लाह व बिहमदिहि اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم. اللہ ہماری حاضری کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے، ہمارے گناہ معاف فرمائے، ہمارے گناہ معاف فرمائے، ہماری غلطیوں سے برگزر فرمائے، علم نفع والا عطا فرمائے، عمل اخلاص والا رسول، ہمارے بیماروں کو شفا دے، مقروضوں کو قرضوں سے رہا کر، تنگ دستوں کو وسعت رزق دے دے. اللہ ہمیں دین کا صحیح فہم عطا فرمائے، سوچوں کا وضو عطا فرمائے، اے اللہ نظریات کی پاکیزگی عطا فرمائے، عقیدے کی پختگی نصیب فرمائے، اے مالک کریم مسجد کا پیار عطا فرمائے، قرآن پاک سے محبت عطا فرمائے، درود و سلام کا ہمیں ذوق نصیب فرمائے، ہمارا خاتمہ بالخیر بالایمان. ملک ظفر صاحب اور فیضان صاحب کے لیے دعا ہے، اللہ ان پہ اپنی رحمتیں فرمائے، آخرت کی منازل آسان فرمائے، رحمت اور فضل والے فیصلے ان کے حق میں فرما. ہم سب کا یہاں جمع ہونا، بانیانی محفل کا بندوبست کرنا اللہ اپنی بارگاہ میں مستجاب فرما. اللہم انا نسألک العفو والعافية فی الدین والدنیا والآخرہ، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد.